إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. Ladies and gentlemen, assalamu alaikum. Our today's objectives on the basis of your request are like this. We will recap the last discussions. Today we will be able to discuss biostatistics, and I expect that after the end of the session you will be able to discuss biostatistics, prevalence, incidence, some points of analytical study, and last tests of significance. Recap, आपको याद होगा कि हमने epidemiology को बहुत जोर दिया है, इसको हर session में इसको define करते हैं. इसके applications क्या हैं, इसके uses क्या हैं, what is descriptive epidemiology, what is the basis of epidemiology, what are the tools of epidemiology. Last time हमने खास तौर पर डिस्कस किया था व्हाट आर द मेजरमेंट्स इन एपिडेमियोलॉजी. इसमें था फ्रीक्वेंसी ऑफ द डिजीज मेजरमेंट, इसमें था एसोसिएशंस का मेजरमेंट और पोटेंशियल इंपैक्ट का मेजरमेंट. आई थिंक यू नो समथिंग अबाउट दीज मेजरमेंट्स. टुडेस ब्रेकअप इज लाइक दिस. दिस डिस्कशन विल बी फॉर 60 मिनट्स फ्रॉम 10 टू 11. You all are for students, and my method of presentation is PowerPoint. Medium, I am using online, internet, Zoom, and laptop. Objectives, to understand the test of significance, method of evaluation, everybody asking questions to my audience, students. Points to ponder, it is very, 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 very important to remember. When you can measure what you are speaking about, when you can measure what you are speaking about and you can express it in numbers, when you can measure what you are speaking about and you can express it in numbers, you know something about it. But when you cannot measure what you are speaking about and you cannot express it in numbers, my dears, your knowledge is of meager and unsatisfactory kind. Epidemiology to unmute. एपिडेमियोलॉजी की डेफिनेशन इस तरह से होती है, इट इज स्टडी ऑफ फ्रीक्वेंसी, डिस्ट्रीब्यूशन एंड डिटरमिनेंट्स. किसके? इट इज स्टडी ऑफ फ्रीक्वेंसी, डिस्ट्रीब्यूशन एंड डिटरमिनेंट्स. डिजीज के, हेल्थ रिलेटेड स्टेटस के, हेल्थ रिलेटेड इवेंट्स के and health related problems, and application of this study to control of the problems
in specific human populations. Study of frequency, distribution, and determinants of diseases, health-related states or events and problems, and application of this study to control of problems in human populations. अब इस डेफिनेशन में जो जो चीज़ें हैं उनको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ, हालांकि कर चुके हैं. स्टडी मैंने लफ्ज़ बोला है, इट इज़ स्टडी ऑफ, इट इंक्लूड्स सर्वेलेंस, ऑब्जर्वेशंस, हाइपोथेसिस टेस्टिंग, रिसर्च एंड एक्सपेरिमेंट्स. डिस्ट्रीब्यूशन दूसरा लफ्ज़ मैंने बोला था, इट मीन्स एनालिसिस ऑफ टाइम, प्लेस एंड पर्सन and the classes of people who are affected by this problem. Determinants include factors that influence the health. It might be biological, chemical, physical, social, cultural, economic, genetic, and behavioral. Fourth event is the health-related states. It means diseases, causes of death, behaviors such as use of tobacco, positive health states. अब अगर हम health related events को देखें तो उसमें आ जाता है reactions to preventive strategies. ये जो हमारी EPI का program चलता है, ये जो आजकल corona का masking और social distance का चल रहा है, ये health related events में आएगा. Preventive regimes को किस तरह react करती है कौन, and provision and use of health services. Specific populations include those with identifiable characteristics such as occupational groups. जैसे EPI हमने लगाना है तो बच्चों को लगाएंगे, कोरोना को ज्यादा हमने करना है तो वो हमारा स्पेशल वो ग्रुप बनेगा जो बाहर निकलते हैं. एप्लीकेशन ऑफ द स्टडी टू प्रिवेंट एंड कंट्रोल डिजीज इन ह्यूमन पॉपुलेशंस. एम्स ऑफ पब्लिक हेल्थ क्या हुए, टू प्रमोट, टू प्रोटेक्ट एंड टू रिस्टोर हेल्थ ऑफ द कम्युनिटी एंड पीपल ऑफ पाकिस्तान. एप्लीकेशन एपिडेमियोलॉजी कहाँ भी हो सकती है, टू टेक एक्शन, टू मेक डिसीजंस, टू फार्मुलेट पॉलिसी, किसके लिए, फॉर द प्रिवेंशन, कंट्रोल, इलिमिनेशन एंड इरेडिकेशन ऑफ दैट डिजीज, हेल्थ रिलेटेड स्टेट आर इवेंट आर पॉपुलेशन इन द ह्यूमन पॉपुलेशंस. अब समथिंग अबाउट एनालिटिकल एपिडेमियोलॉजी. जिस तरह हमने आपको लास्ट में बताया था कि डिस्क्रिप्टिव एपिडेमियोलॉजी डिटरमिन्स द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिजीज, एनालिटिक एपिडेमियोलॉजी डिटरमिन्स द डिटरमिनेंट्स ऑफ डिजीज आर द रीजंस आर द कंडीशंस फॉर डिक्रीजिंग एंड फॉर इंक्रीजिंग द फ्रीक्वेंसी इन स्पेसिफिक ग्रुप्स. उसमें कम क्यों है और कम क्यों है, उसमें हाई क्यों है. इस एपिडेमियोलॉजी की टाइप में क्या कुछ शामिल होता है, डिफाइन द प्रॉब्लम, अप्रेजल ऑफ द एग्जिस्टिंग फैक्ट्स, फार्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, बड़ा इंपॉर्टेंट है, टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस, व्हाट इज द कंक्लूजन एंड व्हाट आर द प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस ऑफ दिस स्टडी. हमने कहा था कि प्रेवलेंस और इंसिडेंस का भी थोड़ा सा आपको बताएंगे. Prevalence means frequency of existing diseases, frequency of existing cases. कुछ आज हुए, कुछ कल हुए थे, कुछ परसों हुए थे, जितने भी आज तक मौजूद हैं वो prevalence cases होंगे. Incidence, incidence means frequency of new cases, जो आज ही नए cases इसमें शामिल हुए हैं, this is called incidence. Therefore, new cases को हम incident cases भी कह सकते हैं और existing cases को हम प्रेवलेंट केसेस भी कह देते हैं. प्रेवलेंस रेट क्या हुआ, नंबर ऑफ पीपल हैविंग द डिजीज एट स्पेसिफाइड टाइम डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ पीपल
in population at risk at specified time and multiplied by some constant. It is expressed as cases per thousand. It is expressed as cases per thousand or per 100,000 or per 10,000. It is arbitrary. Prevalent types, two types के होते हैं, point prevalence और period prevalence. Proportion of a population which are affected by a disease at a given time. For example, today is 24th of June 2020. 24th June को जितने भी cases मौजूद होंगे, आज से पहले जब जितने भी diagnose हुए, वो हमारे आज की डिजीज आज के तारीख में पॉइंट प्रेवलेंस है. जब हम कहेंगे कि जनवरी से लेकर जून तक कितने केसेस हुए, वो पीरियड प्रेवलेंस है. इट मींस प्रोपोर्शन ऑफ इंडिविजुअल्स इन ए स्पेसिफिक पॉपुलेशन एट रिस्क हु हैव द डिजीज ऑफ इंटरेस्ट इन ए स्पेसिफिक टाइम पीरियड. पीरियड में आपको ड्यूरेशन देनी है, पॉइंट में आप पॉइंट को आपने उस पॉइंट को उस महीने को उस दिन को उस वक्त को पॉइंट आउट करना है. एग्जांपल एनुअल प्रेवलेंस रेट्स. व्हेन द टाइप ऑफ प्रेवलेंस रेट इज नॉट स्पेसिफाइड इट इज यूजुअली पॉइंट प्रेवलेंस और इट्स क्लोजेस्ट प्रैक्टिकल एप्लीकेशन. एनुअल प्रेवलेंस रेट साल में, ये जब आपको हमने विजिट कराया था BHURSC तो उसमें एनुअल एब्स्ट्रैक्ट बनता था जिसमें एनुअल प्रेवलेंस रेट आपको मिल जाते थे मुख्तलिफ डिजीजेस के. ये प्रेवलेंस इंक्रीज क्यों होती है, डिक्रीज क्यों होती है, ये प्रेवलेंस आपकी इंक्रीज क्यों होती है, डिक्रीज क्यों होती है. इट इज इंक्रीज बाय 7 फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ये इंक्रीज हो सकती है. डिजीज की ड्यूरेशन लॉन्गर हो, इफ लाइफ इज प्रोलॉन्ग विदाउट क्योर, ठीक नहीं होता बंदा लेकिन उसकी लाइफ चलती रहती है. इंक्रीज ऑफ न्यू केसेस, नए केस आपकी कम्युनिटी में आ गए. जिस तरह कोरोना के अगर हम एग्जाम्पल दें तो जो बाहर से लोग आ गए, इंक्रीज ऑफ न्यू केसेस. इन माइग्रेशन ऑफ केसेस, दूसरे मुल्कों से भी आ गए. आउट माइग्रेशन ऑफ हेल्दी पीपल, एक मेजर फैक्टर है. इन माइग्रेशन ऑफ ससेप्टेबल पीपल, यस इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड इम्प्रूव डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज, दीज आर 7 फैक्टर्स विच शो द इंक्रीज इन प्रेवलेंस. अब देखना ये डिक्रीज कैसे होती है. शॉर्टर ड्यूरेशन ऑफ द डिजीज, high case fatality rate of the disease, decrease in new cases, in migration of healthy people, out migration of sufferers and improved cure rate of the cases. इसमें 6 factors हैं जिसकी बेस पर ये decrease होती है. अब आते हैं हम biostatistics की तरफ. थोड़ा सा हम आपको थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट बायोस्टैटिस्टिक्स में क्या है. फॉर एग्जाम्पल डेटा, व्हाट इज डेटा, इट इज ए डिस्क्रीट ऑब्जर्वेशन ऑफ एन इवेंट एट्रीब्यूट और कैरेक्टरिस्टिक. बड़ा इस पर हमने जोर दिया, बड़ा आपको रटा लगवाया, बड़ा आई थिंक सो यू माइट बी रिमेम्बरिंग, या ये मेरी ओवर कॉन्फिडेंस इन यू पीपल. दूसरा वर्ड यूज होता है इंफॉर्मेशन. इंफॉर्मेशन क्या मुराद है, व्हेन दिस डेटा इज रिड्यूस्ड समराइज्ड एडजस्टेड और स्टैंडर्डाइज्ड, इट इज नोन एज इंफॉर्मेशन. व्हेन दिस इंफॉर्मेशन इज शेयर्ड विद हाइज एंड लोज, इट बिकम्स नॉलेज इंटेलिजेंस, जिसको आगही कहा जाता है. ये मैं आप ही छोड़ता हूँ, आप मुझे बताएंगे. हेल्थ is a state of complete physical, mental and
spiritual and social well-being and not merely absence of disease or infirmity. क्लास ऑन होगी तो आपको पता है ये डेफिनेशन सारी सारी मैंने सुननी है. HMIS, Health Management Information System. It is a system in which collection, processing, utilization, analysis and transmission of information. जो आपने डेटा को कन्वर्ट किया इंफॉर्मेशन में, ये इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करता है, प्रोसेस करता है, यूटिलाइज करता है, एनालाइज करता है, ट्रांसमिट करता है. किस लिए? फॉर प्रॉपर प्लानिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज, फॉर ट्रेनिंग एंड रिसर्च. इट इज सिस्टम इन विच कलेक्शन, प्रोसेसिंग, यूटिलाइजेशन, एनालिसिस एंड ट्रांसमिशन ऑफ इंफॉर्मेशन इज डन फॉर द पर्पज ऑफ प्रॉपर प्लानिंग ऑफ हेल्थ सर्विसेज, प्रॉपर मैनेजमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज, प्रॉपर ट्रेनिंग ऑफ द हेल्थ पर्सनल्स एंड प्रॉपर रिसर्च. अब हम देखते हैं हेल्थ मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या क्राइटीरिया है, क्या कंपोनेंट्स होते हैं. इंफॉर्मेशन शुड बी पॉपुलेशन बेस्ड. इट शुड ऑल्सो बी प्रॉब्लम ओरिएंटेड. इसमें जो टर्म्स यूज होती हैं वो फंक्शनल और डायरेक्शनल वर्ड शुड बी यूज. इंफॉर्मेशन शुड बी एक्सप्रेस्ड इन शॉर्ट एंड इन इमेजिनेटिव वे लाइक ग्राफ्स. ये भी अभी हम थोड़ी देर में डिस्कस करते हैं, ग्राफ्स, चार्ट्स, टेबल्स एटसेट्रा एटसेट्रा. फैसिलिटी फॉर डेटा फीडबैक मस्ट बी प्रेजेंट इन दिस सिस्टम. लेटेस्ट टेक्नोलॉजी शुड बी यूज इन HMIS. अननेसेसरी फिगर्स और डेटा शुड नॉट बी प्रेजेंट इन HMIS. फॉर इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर मस्ट बी प्रेजेंट. एक निज़ाम तो हो ना, कोई डिपार्टमेंट तो हो ना जिसको टेकअप करे. अब हम देखते हैं कि इस सिस्टम की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, डोमेन्स क्या हैं, फील्ड्स क्या हैं, कहाँ कहाँ से किस किस के लिए ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है. डेमोग्राफिक, वाइटल स्टैटिस्टिक्स, हेल्थ सिस्टम्स इनपुट आउटपुट्स, हेल्थ डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिजीज, हेल्थ इकोनॉमिक्स के बारे में कुछ, हेल्थ स्टेटस के बारे में, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ रिसोर्सेज, हेल्थ आउटकम, फाइनेंशियल स्टैटिस्टिक्स और एनवायरमेंटल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स. ये सारे के सारे इंफॉर्मेशन इसमें चाहिए होती है. सोर्सेज क्या है हमारे पास, ये इंफॉर्मेशन आती कहाँ से है? यू माइट बी नो पाकिस्तान में नंबर वन जो इदारा है जिससे आपको हेल्थ के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सकती है वो नादरा है. नादरा इज एब्रीवेशन ऑफ नेशनल डेटा रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी. दूसरा इदारा हमारा पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल है. फिर हमारा प्राइमरी हेल्थ केयर कमीशन है. गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एंड पंजाब का हेल्थ डिपार्टमेंट है. सेंसस इस वक्त कितने पाकिस्तान में हो चुके हैं, इसकी टाइप्स क्या हैं, इसकी इस वक्त पॉपुलेशन कितनी है, ये भी एक मेजर सोर्स है. रजिस्ट्रेशन ऑफ वाइटल इवेंट्स जैसे बर्थ्स, डेथ्स, मैरिजेस, डाइवोर्सेस, ये इसमें शामिल होती हैं. ये आमतौर पर जुना हाल में होती हैं. नोटिफिकेशन ऑफ डिजीज, ये भी हम आपको डिटेल से बता चुके हैं. और डिजीज रजिस्ट्रीज, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान में नहीं है लेकिन ये एक सोर्स बहरहाल बन जाता है. हॉस्पिटल रिकॉर्ड्स एंड रिपोर्ट्स, एनवायरमेंटल हेल्थ रिकॉर्ड्स, हेल्थ रिसोर्सेज, सर्विसेज, इसके अलावा सैंपल सर्वे, पॉपुलेशन सर्वे, एपिडेमियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशंस, स्कूल रिकॉर्ड से हमें इंफॉर्मेशन मिल जाती है, इकोनॉमिक प्लानिंग से मिल जाती है और सोशल सिक्योरिटी के प्लान से भी हमें इंफॉर्मेशन हेल्थ के बारे में मिल जाती है. ये यूज कहाँ पे होता है, इतना जिसके लिए हम इतना रो पीट रहे हैं कि ये इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है, उसका यूज कोने को होना चाहिए. मेजरमेंट ऑफ हेल्थ स्टेटस ऑफ द पीपल टू क्वांटिफाई देयर हेल्थ प्रॉब्लम्स, हेल्थ नीड्स, मेडिकल एंड हेल्थ केयर नीड्स. कंपैरिजन ऑफ हेल्थ स्टेटस लोकल लेवल,
प्रोविंशियल लेवल एंड नेशनल लेवल। इसके बाद अगर आप में इतना दमखम है तो फिर इंटरनेशनल लेवल पे भी हम अपना आपको कंपेयर कर, जिसमें बता सकते हैं कि हमारे 2 दिन के लॉकडाउन से कितने कोरोना की रिपोर्टिंग कम हो गई है। प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ हेल्थ सर्विसेज, मैनेजमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज, मैनेजमेंट ऑफ हेल्थ प्रोग्राम्स, जो प्रिवेंटिव प्रोग्राम चल रहे हैं उनको भी हम यूटिलाइज करते हैं। असेसमेंट ऑफ हेल्थ सर्विसेज, जब हमने इवेल्यूएट करना है, सर्च करना है सर्विसेज को, तो उसके लिए भी हमें ये हेल्पफुल होता है। असेसमेंट ऑफ एटीट्यूड्स एंड डिग्रीज ऑफ सेटिस्फेक्शन ऑफ द बेनिफिशरीज, बेनिफिशरीज कौन से होते हैं, अवाम, एटीट्यूड का हम किसकी सर्च करनी है, अवाम की। जो लोग हॉस्पिटल में आते हैं, आर दे सेटिस्फाइड विद द सिस्टम, विद द एटीट्यूड, विद द परफॉर्मेंस, विद द सप्लाईज ऑफ हेल्थ सर्विसेज। नेक्स्ट इज द सर्वेलेंस ऑफ डिजीजेस, ड्यूज, एक वर्ड यूज होता है DEWS, ड्यूज, डिजीज अर्ली वार्निंग सिस्टम, इसमें यूज होता है। और लास्ट में रिसर्च में तो लाजमन ही ये यूज होता है। इसके कंपोनेंट्स क्या हैं या एसेंशियल्स क्या हैं? इनपुट, द डेटा ऑन सिलेक्टेड एक्टिविटीज आर हैपनिंग्स दैट विल प्रोड्यूस इंफॉर्मेशन, जो हम लेना चाहते हैं इनपुट करनी है हमने, प्रोसेस, इस इनपुट को हम आपको, जब डेफिनेशन बताई थी HMES की तो उसमें बताया था कि प्रोसेसिंग इसमें होती है। डेटा इज ट्रांसफॉर्म्ड इनटू इंफॉर्मेशन, कलेक्शन, एग्रीगेशन, एनालिसिस एंड प्रेजेंटेशन ऑन टाइम इन ए लेजिबल फॉर्मेट, अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट आउटपुट, प्रोसेस इंफॉर्मेशन टू सेटिस्फाई वन आर मोर ऑफ यूजर्स नीड्स, इट शुड बी रेलेवेंट वन, स्टैंडर्डाइजेशन, डेटा कलेक्शन, फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन, जहाँ से ली है और वापस उस तक जाने को फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन कहते हैं। जिस फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन को जब हम इस्तेमाल करते हैं तो उसको फिल्टर कर लेते हैं, जो हमें चाहिए वो ले लेते हैं, जो नहीं चाहिए उसको हम रिजेक्ट कर देते हैं। फीडबैक होना ज़रूरी है और इंडिकेटर्स को भी हम इस्तेमाल में लाते हैं, जो इसके अगर आपने BHU को देखा होगा तो उसमें 18 डिजीजेज प्रायोरिटी की एक लिस्ट लगी हुई है, वो हमारी है इंडिकेटर्स, और हमारा IMR कितना है, दूसरा MMR कितना है, अंडर 5 मॉर्टेलिटी रेट कितना, सारे के सारे इसमें इंडिकेटर्स शामिल होते हैं। अब आते हैं डेटा प्रेजेंटेशन की तरफ। डेटा प्रेजेंट करना है, क्यों करना है, क्या जरूरत पड़ी? डेटा इज एनी डिस्क्रीट ऑब्जर्वेशन कलेक्टेड इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी करेक्टरिस्टिक और इवेंट। वेरिएबल क्या होता है? एनी ऑब्जर्वेशन, एनी मेजरमेंट, एनी रिकॉर्डिंग्स विच इज कलेक्टेड इन रिस्पेक्ट ऑफ एनी करेक्टरिस्टिक और इवेंट इज कॉल्ड वेरिएबल। दूसरे लफ्जों में डेटा वो है जो हमने ऑब्जर्वेशन की है, और वेरिएबल, जैसे हमने पल्स रेट लिया है, पल्स रेट इज वेरिएबल, पल्स रेट है कितना ये डेटा है, पल्स रेट इटसेल्फ इज वेरिएबल। अगर 72 पल्स रेट है तो इट इज डेटा, इट इज डेटम, अगर एक आदमी का लेंगे तो ज्यादा का लेंगे तो इट इज डेटा। इंफॉर्मेशन डेटा इज मिनिमाइज्ड, प्रोसेस्ड, एनालाइज्ड एंड देन प्रेजेंटेड सिस्टमैटिकली। देखिए, अगर आप अपने डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट नहीं करते, आप उसको मिनिमाइज नहीं करते, उसको प्रोसेस नहीं करते, उसको एनालाइज नहीं करते, उसको प्रेजेंट नहीं करते, ये चार उस इंफॉर्मेशन की आगे डिपार्टमेंट्स क्या है, मिनिमाइजेशन जिसको हम कहते हैं रिड्यूस्ड, प्रोसेस, एनालिसिस एंड प्रेजेंटेशन, जब आप ये नहीं करते तो आपका डेटा इज नॉट यूजफुल फॉर इवेल्यूएशन, फॉर प्लानिंग
and very important for decision making. Data types kya hote hain? To give a holistic picture of classification, data we divide into two groups: quantitative data, qualitative data. Quantitative data kya hota hai? क्वांटिटेटिव डेटा क्या होता है? जिसमें फिगर्स हों, जिस न्यूमेरिकल्स हों. और क्वालिटेटिव डेटा में जो डिस्क्रिप्टिव होता है, कैटेगोरिकल होता है, फ्रीक्वेंसी होती है, जिसमें हम क्वालिफाई करते हैं डेटा को. जैसे हमने पहले भी जिक्र किया था, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हों, क्वांटिटी. मेल स्टूडेंट्स हों, क्वालिटी. डॉक्टर्स हों, क्वालिटी. पेशेंट्स हों, ये क्वालिटेटिव डेटा है. जो डिस्क्रिप्टिव है ना, कैटेगोरिकल है, फ्रीक्वेंसी काउंट है. अब जो डेटा आपने कलेक्ट किया है उसका देखें कैरेक्टरिस्टिक क्या होगा. आपने रिसर्च की है, अगर तो आपको जेन माइंड में है, कुछ मेमोरी में है, आपने डेटा कलेक्ट किया उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक से, तो मैं उसको ही रिवाइज कर रहा हूँ. कलेक्टेड डेटा शुड बी केयरफुली एंड थॉरली कलेक्टेड. केयरफुली एंड थॉरली. यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट are clearly defined. The record should be correct, complete, clear, sufficiently concise, and arranged in a manner that is easy to comprehend. और जो चौथा पॉइंट इसका रिक्वायरमेंट्स का वो सबसे इंपॉर्टेंट है. उसके आगे फिर चार पांच पोर्शंस हैं, जिस तरह हमने शुरू में बताया था केयरफुली और थॉरली किया जाए. और इससे पहले हमने आपको बताया था इंफॉर्मेशन क्या है, मिनिमाइजेशन, प्रोसेसिंग, एनालिसिस एंड प्रेजेंटेशन सिस्टमेटिकली. अब हम देखते हैं डेटा की क्या क्वालिटीज है. इट शुड बी कलेक्टेड केयरफुली एंड थॉरली. मेजरमेंट्स शुड बी क्लियरली डिफाइंड. इट शुड बी करेक्ट, कंप्लीट, क्लियर, sufficient, concise, and arranged in a manner that is easy to comprehend. This data should be accurate. Accurate means it measures true value of what is under study. Valid measures only what is supposed to measure. Precise gives adequate details of the measurement. Reliable should be this dependable. इस पे रिलाई किया जा सकता है. दीज वर द करेक्टरिस्टिक्स ऑफ कलेक्टिव डेटा. चार इसके पॉइंट मैंने बताया, तीसरे और चौथे को मैंने ज्यादा हाईलाइट किया. उसके आगे फिर सब डिविजन आपको बताए. अब हम बताते हैं कि क्वान्टिटेटिव डेटा क्या होता है, जिसको हमने कहा था न्यूमेरिकल डेटा. आमतौर पर इसके दो टाइप्स कंसिडर की जाती हैं. वन इज डिस्क्रीट, वन इज कंटिन्यूस. डिस्क्रीट डेटा क्या होता है? डिस्क्रीट वेरिएबल्स कैन टेक ओनली सर्टन वैल्यूज एंड नन इन बिटवीन. एक वैल्यू होती है उसके दरमियान में नहीं आती, ये डिस्क्रीट वेरिएबल होता है. जैसे नंबर ऑफ पेशेंट्स इन ए हॉस्पिटल, सेंसस में भी 178 और 179, लेकिन ये कभी नहीं होगा कि 178.5 हो या 179.5 हो. होल फिगर्स में होगी, होल नंबर्स में होगी. सर्टन वैल्यू उसी डेटा में से ले लेगा ये, जिसको हम कहते हैं डिस्क्रीट वेरिएबल. नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन द क्लास, डिस्क्रीट वेरिएबल. सिमिलरली number of syringes used in a clinic in one day, in the lab, or number of children in a family, it is expressed in whole numbers. ye bahut important hai, it is expressed in whole numbers. dusri type is kya, continuous. continuous variable may take any value, typically between certain limits. it can be expressed in decimals. for example, age 25.5 years ho sakti hai, वेट 70.123456 किलोग्राम हो सकता है. इस तरह हाइट भी डेसिमल में जा सकती है. ये कंटिन्यूस फिगर में है.
डिस्क्रीट में ये भी हो सकता है समटाइम्स, क्लास फारग है, रात को वहाँ कोई नहीं होता, क्लासरूम इज एम्प्टी, नन ऑफ स्टूडेंट्स प्रेजेंट इन क्लास एट नाइट, जबकि कंटिन्यूस में ये नहीं होता। कंटिन्यूस में ये होता है हर वक्त वो वेरिएबल मौजूद रहना है, जैसे हाइट है ना, हर वक्त कोई ना कोई उसकी हाइट होगी, बंदे की, पेशेंट की, डॉक्टर की, एज भी उसकी होगी, वेट भी। ये नहीं होगा, कोई ऐसा वक्त नहीं आएगा जिसमें उसकी एज ना हो, उसका वेट ना हो, उसका ब्लड प्रेशर ना हो, पल्स रेट ना हो। दीज आर टाइप्स ऑफ कंटिन्यूस वेरिएबल्स। अब थोड़ा सा हम बता देते हैं कि डेटा प्राइमरी या सेकेंडरी भी हो सकता है। प्राइमरी डेटा वो होता है विच इज़ ऑब्टेन्ड डायरेक्टली फ्रॉम द सोर्स, विच इज़ ऑब्टेन्ड डायरेक्टली फ्रॉम एन इंडिविजुअल, इट गिव्स प्रिसाइज इंफॉर्मेशन, इट इज ऑब्टेन्ड डायरेक्टली फ्रॉम द इंडिविजुअल, इट हैज नॉट बीन सब्जेक्टेड टू ट्रीटमेंट। हमने कुछ नहीं किया, प्राइमरी डेटा पल्स रेट हमने हर स्टूडेंट की लेकर रख ली, आगे कुछ नहीं किया, ये प्राइमरी डेटा है। सेकेंडरी डेटा ऑब्टेन्ड फ्रॉम आउटसाइड सोर्स, जैसे मैं एडमिन से आपका रिकॉर्ड ले लूं, हॉस्पिटल से रिकॉर्ड ले लूं, सेंसस से ले लूं, डीएमई से ले लूं, किसी और ने वो डेटा कलेक्ट किया हो, मैं उसको यूटिलाइज कर लूँ, इट इज़ कॉल्ड सेकेंडरी डेटा। नादरा का डेटा हम यूज़ कर सकते हैं, सेंसस का यूज़ कर सकते हैं, पीएमडीसी का यूज़ कर सकते हैं, पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का यूज़ किया जा सकता है। ये हमारी सेकेंडरी टाइप्स है, इसकी ट्रीटमेंट कहो चुकी होती। सेकेंडरी डेटा वो होता है जिस जो हैज जो विच हैज बीन ट्रीटेड, प्राइमरी रॉ डेटा जिसकी अभी ट्रीटमेंट नहीं हुई। अब हम क्वालिटेटिव डेटा को देखते हैं, ये क्या होता है। आमतौर पर चार किस्म का हो सकता है, नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल और रेशियो। अगर हम दो हिस्सों में डिवाइड करें तो नॉमिनल और ऑर्डिनल को एक बना देते हैं, इंटरवल और रेशियो को एक हिस्सा बना देते हैं। नॉमिनल और ऑर्डिनल डेटा ये क्या होता है, द इंफॉर्मेशन और डेटा फिट्स इनटू वन ऑफ द कैटेगरीज, बट द कैटेगरीज कैन नॉट बी ऑर्डर्ड वन अबव अनदर। फॉर एग्जाम्पल नॉमिनल स्टूडेंट्स हैं, मेल हैं, फीमेल हैं, हम ये नहीं कहते कि मेल ज़्यादा अच्छे हैं, हम ये नहीं कहते कि फीमेल ज़्यादा अच्छी हैं, हम ये नहीं कहते नॉमिनल, हम ये लेडी डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, हम इनको सिर्फ नॉमिनेट करते हैं। ऑर्डिनल डेटा, यहाँ पे कैटेगरीज कैन बी ऑर्डर्ड बट द स्पेस ऑफ क्लास इंटरवल बिटवीन टू कैटेगरीज मे नॉट बी द सेम रैंकिंग इन द क्लास और द एग्जामिनेशन। आई थिंक सो के इतना मुश्किल तो नहीं है, इफ़ यू फॉलो मी यू कैन मेमोराइज इट वेरी इजीली। डेटा प्रेजेंटेशन के प्रिंसिपल्स क्या है, टू अरेंज द डेटा इन सच ए वे दैट इट शुड क्रिएट इंटरेस्ट इन द रिसर्चर्स माइंड एट द फर्स्ट साइट, इट शुड क्रिएट आल्सो इंटरेस्ट इन द रीडर्स माइंड एट द फर्स्ट साइट, जिसको प्रेजेंट कर रहे हैं, जो देख रहा है, जो सुन रहा है उसमें भी, और जो प्रेजेंट कर रहा है उसके जेन में भी एक इंटरेस्ट होनी चाहिए। नंबर टू, टू प्रेजेंट द इंफॉर्मेशन इन ए कॉम्पैक्ट एंड कंसाइज फॉर्म विदाउट लूजिंग इंपॉर्टेंट डिटेल्स। नंबर थ्री, टू प्रेजेंट द डेटा इन ए सिंपल फॉर्म सो एज टू ड्रॉ द कंक्लूजन डायरेक्टली बाई व्यूइंग एट द डेटा। जब आप डेटा देख लेते हैं तो आपके जहन में कोई ना कोई उसकी कंक्लूजन आ जाती है। टू प्रेजेंट इट इन सच ए वे दैट इट कैन हेल्प फॉर फर्दर स्टेटिस्टिकल एनालिसिस, जो आज हम डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह टाइम बचने पर। डेटा प्रेजेंटेशन के वैसे दो तरीके हैं, दो मेथड्स हैं, दो वेज हैं, एक टेबल फॉर्म है और दूसरी ड्राइंग है। प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा टू वेज, टेबल फॉर्म, ग्राफिक्स, ड्राइंग्स और चार्ट्स। टेबल बना के दिखा दें या चार्ट बना के दिखा दें,
टेबल दो किस्म के हो सकते हैं, सिंपल टेबल हो सकता है या कॉम्प्लेक्स टेबल। अब हम दूसरी बात करते हैं कि ग्राफिकल प्रेजेंटेशन कौन कौन सी हो सकती है। पाई चार्ट है, बार डायग्राम है, हिस्टोग्राम है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन है, फ्रीक्वेंसी कर्व है, वो गाइव कर्व है, स्कैटर डायग्राम है, लाइन डायग्राम है, स्टेटिस्टिकल मैप्स हैं, पिक्टोग्राम। बार डायग्राम सिंपल हो सकता है, मल्टीपल हो सकता है, कॉम्पोनेंट हो सकता है, सब डिवाइडेड हो सकता है, डिपेंड करता है कि किस किस्म का डेटा है, कितने लोग हैं जिसको आप प्रेजेंट कर रहे हैं। दो तरीके हैं, टेबलेटर फॉर्म में आपने इसको प्रेजेंट करना है या ग्राफिकल फॉर्म में इसको प्रेजेंट करना है। अगर हम देखें, पहले मैंने आपको बताया कि डेटा दो किस्म का है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। अगर डेटा क्वांटिटेटिव है तो उसकी प्रेजेंटेशन कैसे होगी। पहले तो ये दो तरीके हैं प्रेजेंटेशन के, ये जनरली हम बता रहे हैं, इररिस्पेक्टिव ऑफ द नेचर ऑफ द डेटा, टेबलेटर फॉर्म, ग्राफिकल फॉर्म। ग्राफिकल फॉर्म्स के आगे फिर मैंने आपको 10 टाइप्स बता दी हैं, ये ग्राफिक्स हैं, ये ड्राइंग्स हैं, ये चार्ट्स हैं। अगर आप क्वांटिटेटिव डेटा हो तो हम कैसे उसको प्रेजेंट करेंगे, बाई हिस्टोग्राम से, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन से, फ्रीक्वेंसी कर्व से, लाइन चार्ट से, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व से, क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन कर्व से, स्कैटर डायग्राम से। इस वक्त मैं दो पे ज़्यादा स्ट्रेस करूँगा, लाइन चार्ट पे और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व पे, बाकी आपको याद होना है। सारी मैटर की चीज़ें ये तो आपको आज बर होनी चाहिए हर लिहाज से। और जो क्वालिटेटिव डेटा हो तो उसको हम कैसे प्रेजेंट करते हैं, बार चार्ट से, पिक्टोग्राम से, पाई चार्ट से और मैप डायग्राम से। मैंने कहा था जब क्वांटिटेटिव डेटा को प्रेजेंटेशन बात कर रही थी कि नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व और लाइन चार्ट से मैं एक्सप्रेस करूंगा आज जरा सा। फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन्स मे टेक मैनी डिफरेंट शेप्स बट मैनी नेचुरली अकरिंग फिनोमिना आर अप्रोक्सीमेटली डिस्ट्रीब्यूटेड अकॉर्डिंग टू द नॉर्मल और गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन। ये कर्व नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, नॉर्मल फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व, नॉर्मल कर्व, गॉसियन कर्व, सब एक ही चीज़ के डिफरेंट नेम्स हैं, सब का मफहूम एक ही है। नॉर्मल कर्व करें, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व करें, नॉर्मल फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व करें या गॉसियन कर्व कहें, इसकी क्वालिटीज क्या हैं। इट इज सिमेट्रिकल टू द मीन, इट इज बेल शेप्ड, देर आर टू पॉइंट्स ऑफ इन्फ्लेक्शन इन दिस नॉर्मल कर्व, टोटल एरिया इज वन, स्टैंडर्ड डेविएशन इज वन, मीन मीडियन एंड मोड दे को इनसाइड। इसका मतलब क्या होता है, एक ही होता है, मीन मीडियन मोड एक ही होता है, एक ही जगह पे होता है। थ्री मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आर आइडेंटिकल, जैसे मैंने बताया मीन मीडियन मोड दे आर आइडेंटिकल, दे कोइंसाइड। अप्रोक्सीमेटली 68% ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन फॉल्स विद इन प्लस माइनस वन स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ द मीन, आधे मीन से नीचे आधे मीन से ऊपर। हम एज्यूम करते हैं कि 50% मीन से नीचे होते हैं, 50% मीन से ऊपर होते हैं, मीन इज इन दिस सेंटर। 50% डिस्ट्रीब्यूशन, 50% डेटा, 50% इंफॉर्मेशन बिलो द मीन एंड 50% अबव द मीन। अगर हम दोनों को कंसिडर करते हैं ऑन अदर साइड ऑफ द मीन, तो 68% वैल्यूज लाई विद इन वन स्टैंडर्ड डेविएशन on either side of the mean. Similarly, approximately 95% of the distribution falls within two standard deviations on either side of the mean. Approximately 95% within plus minus three standard deviations on either side of the mean. Men and women
each gender forms its own distribution around a different midpoint. Asymmetrical distributions कैसे होती है, जिसको हम skewed distributions भी कहते हैं. Three measures of central tendency differ, mean, median और mode, तीनों ही different होते हैं. Mode is highest point on the curve. Mean is pulled up or down by the influence of relatively small number of very high or very low scores, and the median lies between the two. अब हम देखते हैं, very important है, test of significance क्या होते हैं. ये test use होते हैं for analysis of the statistics. जो आपने sample size लिया है उसका एनालिसिस करना है, उसका ट्रीटमेंट करना है. कैसे करना है ये भी हम आपको बताते हैं. इसके दो किस्म के स्टैटिस्टिकल एनालिसिस होते हैं, डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स. डिस्क्रिप्टिव में हम क्या करते हैं, हम सैंपल को डिस्क्राइब करते हैं बाय, अगर डिस्क्रिप्टिव की डेफिनेशन आप अपने दिल में रखें तो आपके लिए आसान हो, बाय टाइम प्रेशर पर्सन. दूसरे नंबर पे हम कलेक्ट करते हैं, समराइज करते हैं, प्रेजेंट करते हैं. ये है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स. इन्फ्लुएंशियल स्टैटिस्टिक्स क्या है, इसी डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स से हम इन्फ्रेंस लेते हैं किसका, पॉपुलेशन का, बाय यूजिंग द सैंपल्स वही make inferences about the population from the samples. Sample लेके जिसको कहते हैं ना, देह का एक दाना ही लेकर पता किया जा सकता है कि देह में बाकी दानों के, बाकी खाने की क्या सूरत हाल. नंबर टू, हम inferential statistics आमतौर पर दो तरीकों से किया जाता है. एक तो hypothesis testing है और दूसरा point और period estimation. Hypothesis testing और estimation of points or periods. ये hypothesis testing ही हमारी test of significance में discuss होगी. पीछे हमने थोड़ा सा जिक्र किया था asymmetrical distributions में, इसकी थोड़ी सी वजाहत मैं यहाँ करना चाहूँगा. दो किस्म के होते हैं, positively skewed और negatively skewed distribution. जो asymmetrical होते हैं, जब हमने normal curve का बताया था तो वो सिमेट्रिकल था. अब एसिमेट्रिकल या स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन, ये दो किस्म की होती है, पॉजिटिवली स्क्यूड और नेगेटिवली स्क्यूड. पॉजिटिवली स्क्यूड क्या होती है, पॉजिटिवली स्क्यूड क्या होती है, डिस्ट्रीब्यूशन आर नेगेटिव. Positive distributions are skewed distributions and negative are the left skewed distributions can be identified by the location of the tail of the curve. Positively the right ko skewed hogi, negative hogi to left ko skewed hogi. Positively skewed distributions have a relatively large number of low scores and a small number of very high scores. Jabki negative skewed distribution have relatively large number of high scores and small number of low scores. Binomial distributions are sometimes a combination of two underlying normal distributions, such as heights of a large number of men and women. जैसे पहले मैंने बोला था कि each gender forms of its own distribution around a different midpoint. दूसरे मैंने बताया था कि आपको line diagram के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा. लाइन डायग्राम के बारे में बताऊंगा और नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व के बारे में बताऊंगा. ये थी हमारी क्वांटिटेटिव डेटा को प्रेजेंट करने की डिफरेंट मेथड. नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन मैंने आपको बता दी है. लाइन डायग्राम इस वक्त अगर कोई आपने देखा होगा मीडिया पे या खबरों में या मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, कोरोना डिजीज आपको प्रेजेंट कर रही थी. अगर कोई प्रेजेंट कर रहा है कोरोना के बारे में तो बताएगा
में इतने थे, मार्च में इतने थे, अप्रैल में इतने थे, मई में इतने थे, और अब जून में ये चल रहा है। अगर हम इसको डिस्क्राइब करें तो लाइन डायग्राम्स आर यूज्ड टू डिटरमिन द ट्रेंड ऑफ इवेंट्स विद द पैसेज ऑफ टाइम। सिर्फ इवेंट्स देने काफी नहीं है, टाइम के लिहाज से फेब में इतने थे, मार्च में इतने थे, फेब अप्रैल में इतने थे, मई में इतने थे और जून में इतने। ये है लाइन डायग्राम। बेस्ट शोज द कोविड-19 केसेस रिपोर्टेड अब तक जो है। ये आपको लाइन डायग्राम का मेजर डिफरेंस आपको जेन में होना चाहिए। अब हम आते हैं इंट्रोडक्शन टू द स्टेटिस्टिकल इन्फ्रेंसेस। स्टेटिस्टिकल इन्फ्रेंसेज आर बेस्ड ऑन प्रोबेबिलिटीज एंड एज सच कैन नॉट बी एक्सप्रेस्ड विद फुल सर्टेनिटी। हम प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं, हो सकता है, स्टैटिक्स के साथ है ना, शुमारियात के साथ, क्लिनिकल बायोलॉजिकल अभी हमने डिस्कस नहीं की, वो हमारी स्कोप से बाहर है, वो क्लिनिशियन जानेंगे, वो आपको बताएंगे कैसे होता है, हमारे सिलेबस में वो है ही नहीं। हम स्टैट को लेकर ही आगे चलते हैं। स्टैट के बेस पर हम डिस्क्राइब करते हैं प्रोबेबिलिटीज को। आपको टेबल भी हम देते हैं तो प्रोबेबिलिटी टेबल देते हैं। फुल सर्टेनिटी के साथ नहीं कह सकते कुछ। व्हेन अ टेस्ट शोज दैट डिफरेंस इज स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंट देन इट सिंपली सजेस्ट दैट द डिफरेंस इज प्रोबेबिलिटी एंड इज नॉट ड्यू टू चांस। इट इज प्रोबेबिलिटी एंड नॉट ड्यू टू चांस। अब हम आते हैं इन्फ्रेंशियल स्टेटिस्टिकल एनालिसिस। हमने जब आपको बताया था कि ये दो पॉइंट इसके हम कंसिडर करते हैं, एस्टिमेशन ऑफ पैरामीट्रिक वैल्यूज, पॉइंट एस्टिमेट, इंटरवल एस्टिमेट, जिसको मैंने कहा था पॉइंट एस्टिमेट और पीरियड एस्टिमेट। यू कैन से पॉइंट एस्टिमेट और इंटरवल एस्टिमेट। नंबर टू इसका जो एनालिसिस था वो था हाइपोथेसिस टेस्टिंग। इसके लिए हमारे पास दो टेस्ट होते हैं, पैरामेट्रिक टेस्ट और नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट। पैरामेट्रिक टेस्ट क्या होता है और नॉन क्या होता है थोड़ा सा हम ये भी बताएंगे आपको। पॉइंट एस्टिमेशन क्या है? पॉइंट एस्टिमेशन सिंगल पॉइंट कॉल्ड द स्टैटिस्टिक, जिसको हम टेस्ट स्टैटिस्टिक कहते हैं, इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सैंपल वैल्यू। क्यों, किस लिए, क्या तकलीफ है हमें? टू एस्टिमेट द वैल्यू ऑफ द पॉपुलेशन पैरामीटर। पॉपुलेशन के साथ अगर हम बात करेंगे तो उसको हम पैरामीटर कहते हैं, सैंपल के साथ को बात करेंगे तो हम स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। पॉपुलेशन की बात करेंगे तो उसके पैरामीटर होते हैं, सैंपल की बात करेंगे तो उसके स्टैटिस्टिक्स होते हैं। सिंगल पॉइंट इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम द सैंपल वैल्यू टू एस्टिमेट द वैल्यू ऑफ पॉपुलेशन पैरामीटर विदाउट गोइंग इन टू द एरर। दिस एस्टिमेट यूजली डज नॉट कोइंसाइड विद द ट्रू पैरामीटर। एग्जाम्पल क्या है? सैंपल स्टैंडर्ड डेविएशन इज अ पॉइंट एस्टिमेट ऑफ पॉपुलेशन स्टैंडर्ड डेविएशन, बिल्कुल ठीक है। नंबर टू इज द इंटरवल एस्टिमेशन और पीरियड एस्टिमेशन। ए रेंज ऑफ वैल्यूज और एन इंटरवल इज ऑब्टेन्ड विच मे बी एक्सपेक्टेड टू कवर द ट्रू वैल्यू ऑफ द पैरामीटर विद सम डेफिनेट प्रोबेबिलिटी। ये भी जहन में रखिए कि आप सिर्फ प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं, सर्टेनिटी की नहीं। टेस्ट क्यों हमने, कैसा लेंगे, उसकी क्या क्राइटेरिया होगा? अगर तो क्वालिटेटिव डेटा है, क्वालिटेटिव डेटा इस दिन में रखे गया। अगर क्वालिटेटिव डेटा है तो साइज कोई भी हो, क्वालिटेटिव डेटा, क्वांटिटेटिव डेटा, क्वालिटेटिव डेटा हो उसका अगर साइज लार्ज है, लार्ज साइज मींस मोर देन 30 ऑब्जर्वेशंस हैं, और सैंपल 1 to 2 हो सकता है, इसके लिए हम अप्लाई करेंगे जी टेस्ट। क्वालिटेटिव टेस्ट में
सैंपल साइज लार्ज हो, लार्ज से मतलब मोर देन 30 हो, सैंपल्स हमारे पास एक या दो हों, इसके लिए हम अप्लाई करेंगे जी टेस्ट। बट इफ द सैंपल साइज स्मॉल और लार्ज, कोई भी हो, डेटा क्वालिटेटिव हो, सैंपल साइज स्मॉल और लार्ज हो, कोई भी हो, सैंपल दो से ज्यादा हो, दो या दो से ज्यादा हो, तो इसके लिए हम कास्केड टेस्ट लगाते हैं। आपको अंडरस्टैंड करना है कि क्वालिटेटिव डेटा हो तो टेस्ट कौन सा लगेगा, क्वांटिटेटिव डेटा हो तो टेस्ट कौन सा लगेगा। क्वालिटेटिव डेटा हो, सैंपल साइज लार्ज हो, मोर देन 30 हो, सैंपल हमारे एक से दो हों, तो हम इसके लिए जी टेस्ट लगाते हैं। अगर सैंपल साइज हमारा बड़ा छोटा कोई भी हो, लेकिन सैंपल नंबर ऑफ सैंपल हमसे दो दो से ज्यादा हो, दो या दो से ज्यादा हो, इसके लिए हम पी कास्केड टेस्ट लगाएंगे। इसके लिए हम कास्केड टेस्ट लगाएंगे। आई विल रिपीट अगेन, क्वालिटेटिव डेटा हो, सैंपल साइज बड़ा हो, मोर देन 30 हो, एक से दो सैंपल्स हो, तो हमारा जी टेस्ट। सैंपल साइज कोई भी हो, लेकिन सैंपल का नंबर दो से ज्यादा हो, दो या दो से ज्यादा हो, तो इसके लिए हम कास्केड टेस्ट लगाएंगे। और क्वांटिटेटिव डेटा हो अगर, तो सैंपल साइज छोटा बड़ा कोई भी हो, अगर तो एक सैंपल है, उसके लिए हम टी टेस्ट लगाएंगे। दो सैंपल्स हैं, उसके लिए भी टी टेस्ट ही है, लेकिन वो पेड होगा या अनपेड होगा। अगर सैंपल दो से ज्यादा हैं, डेटा क्वांटिटेटिव है, तो फिर हम एनोवा टेस्ट को अप्लाई करेंगे। टाइम हमारा शॉर्ट होता जा रहा है, मैं तो कह रहा था कि अगला भी साथ ही इसका टेस्ट डिस्कस करूंगा, लेकिन आप इतना याद कर ले तो बहुत है। सिलेक्शन ऑफ ए टेस्ट, क्वालिटेटिव हो, सैंपल साइज बड़ा हो, मोर देन 30 हो, सैंपल्स एक से दो हो, टेस्ट हमारा लगेगा जी। सैंपल साइज कोई भी हो, बड़ा छोटा कोई भी हो, लेकिन नंबर ऑफ सैंपल्स दो से या दो से ज्यादा हो, उसके लिए हम कास्केड टेस्ट लगाएंगे। इसी तरह क्वांटिटेटिव डेटा के लिए सैंपल साइज कोई भी हो, छोटा हो बड़ा हो, अगर एक है तो टी टेस्ट लगेगा। सैंपल टी टेस्ट उसको हम कहते हैं, वन सैंपल टी टेस्ट कहते हैं। एक सैंपल है तो उसका वन सैंपल टी टेस्ट करेंगे, अगर दो सैंपल्स हैं तो अनपेड या पेड टी टेस्ट लगेगा, अगर मोर देन टू सैंपल्स हैं तो फिर इसके लिए हम एनोवा टेस्ट लगाएंगे। टेस्ट ऑफ स्टेटिस्टिकल सिग्निफिकेंस, ये नेक्स्ट टाइम पे हम छोड़ते हैं। सीआर जीआर दोनों सुन रहे हैं मेरी बात को, आज जो हमने डिस्कस किया है इसके बारे में फीडबैक देना है पूछ के, और नेक्स्ट टाइम के लिए टेस्ट ऑफ स्टेटिस्टिकल सिग्निफिकेंस हम लगाएंगे। तो ये जरा सा पढ़ के आइएगा ताकि हम फिर इसको, मैं नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन भी करूंगा आपका माइक अनम्यूट करके डायरेक्ट, तो उसमें तैयार होके आइएगा। आज की प्रेजेंटेशन उसमें शामिल है, नेक्स्ट टाइम हम टेस्ट ऑफ स्टेटिस्टिकल सिग्निफिकेंस डिस्कस करेंगे। आज इतनी काफ़ी है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये आपको इस तरह बुक में नहीं मिलेगा। टेस्ट को कैसे सेलेक्ट करना है, कौन सा टेस्ट अप्लाई करेंगे, मोटा सा सहूलत है तो ये क्यों कर सकते हैं? फिर क्वालिटेटिव, इसके साथ ही मैं स्टॉप करता हूँ। आज हमने रिकैप भी किया, फिर हमने बायोस्टैट का बताया, फिर हमने डेटा का बताया, फिर डेटा प्रेजेंटेशन बताई, फिर हम इन्फरेंशियल स्टेटिस्टिक्स बताई, फिर हमने मुख्तलिफ मेथड ऑफ डेटा प्रेजेंटेशन के बताए। इस सिलसिले में कोई क्वेश्चन करना हो तो थ्रू सी आर जी आर आप दोनों ही मुझे क्वेश्चन करें, मुझे मैसेज सेंड करें,
और नेक्स्ट टाइम के लिए रेडी फॉर एप्लीकेशन ऑफ स्टैटिस्टिकल टेस्ट्स। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।